न्यू होलैंड फोर्ड 3630 है भाई, 2000 मॉडल, 2,95,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। इसका भाई आगे का टायर कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो भाई। इसका पीछे का टायर 50%, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो भाई। अब बात करते हैं हम फार्म ट्रैक 65 है भाई, 2008 मॉडल, 2,90,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। और आगे से आप इससे पहले देख सकते हो भाई। और अभी आपको साइड से दिखाते हैं इस ट्रैक्टर को, ये देखो भाई। और कंडीशन वगैरह इसकी भी आप देख सकते हो भाई, ये देखो। इसका प्लेटफॉर्म वगैरह भी आप देख सकते हो भाई। फोर्ड 3600 है भाई, 90 मॉडल, 1,10,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। और इसका भाई आगे का टायर कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो इसकी भी। और इसका भाई पीछे का प्लेटफॉर्म वगैरह आ गया, ये देखो भाई। और कलर भी आपके सामने है भाई। और अब हम बात करते हैं स्वराज 855, 97 मॉडल, 2,20,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। आगे का टायर बिल्कुल न्यू है, कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो भाई। और इसका भाई पीछे का टायर प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। फार्म ट्रैक 50 है भाई, 96 मॉडल, 1,25,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। और इसका आगे टायर कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो भाई, ये देखो। वो कलर वगैरह भी आप देख सकते हो। आइसर 241, 98 मॉडल, 1,35,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत, विदाउट क्षेत्रीय ट्रैक्टर है भाई। आगे पीछे टायर 50% है भाई, ये आप देख सकते हो। स्वराज निवेश सोनालिका 750, 2001 मॉडल, 2,25,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। इसका भाई आगे का टायर कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो इसकी भी। और इसका भाई पीछे का टायर आ गया, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। फार्म 60 है आपके सामने अभी, 2006 मॉडल, 2,73,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। कंडीशन वगैरह इसके भी आप देख सकते हो भाई, ये देखो। इसका पीछे का टायर आ गया, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो भाई इसका भी। फार्म ट्रैक चैम्पियन 2011 मॉडल, 3,10,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। इसका भाई आगे का टायर कंडीशन वगैरह इसकी भी आप देख सकते हो। पीछे टायर भाई 50%, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। सोनालिका 750, 2000 मॉडल, 2,10,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। छतरी का साथ में लगी हुई है भाई। आगे पीछे का टायर भाई 50% है, कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो इसकी भी, ये देखो। स्टैंडर्ड कार है भाई, 345, 2013 मॉडल है। और 2,95,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। कंडीशन वगैरह इसकी भी आप देख सकते हो, ये देखो भाई। पीछे का टायर भी बिल्कुल न्यू है, आप देख सकते हो, ये देखो। स्क्योर 325 है भाई, 92 मॉडल, 1,20,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी है। छतरी के साथ में लगी हुई है। आगे का टायर बिल्कुल ख़त्म है भाई, पीछे का टायर भी 50%, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। आइसर 485 है, 2013 मॉडल, 3,25,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। और इसकी भी कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो, डबल क्लच के साथ ये ट्रैक्टर है भाई। और पीछे टायर बिल्कुल न्यू है, प्लेटफॉर्म वगैरह आप देख सकते हो। आइसर 241, 2009 मॉडल, 1,65,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है भाई। आगे टायर भी बिल्कुल कम है, और पीछे टायर भाई 30%, कंडीशन वगैरह आप देख सकते हो। सोनालिका 750 है भाई, 2007 मॉडल, 2,75,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। और आगे के टायर भी बिल्कुल न्यू है, कंडीशन वगैरह आप देख सकते हैं इसकी भी, ये देखो भाई। पीछे टायर बिल्कुल
अच्छी कंडीशन है भाई, वैसे ख़राब नहीं बोल सकते। स्वराज 855 2018 मॉडल 5,85,000 रुपये इस ट्रैक्टर की कीमत रखी गई है। कंडीशन वगैरह इसकी भी आप देख सकते हो, ये देखो भाई।